रखो वीडियो बनाई चलो सब की वीडियो बनाई जाना ठीक है। कौन कौन नजर आ रहा है तुम्हें? पता नहीं मुझे। तुम्हें पता भी नहीं चल रहा? पापा आप किधर जा रही हो? पापा हम घर जा रहे हैं। आप किधर कौन से स्कूल में पढ़ती हो? समाज स्कूल है। स्मार्ट इंटरनेशनल स्कूल में पढ़ती हो आप? हाँ। अब आप छुट्टी होगी आपको? हाँ जी। कितने बजे छुट्टी होती है? देखा पता। आपको कौन लेने आता है? पापा आते हैं। बाबा आते हैं। हाँ जी। अच्छा। आप कौन कौन जाते हो? मेरा दुलीम बाबा, मेरा दुलीम बाबा, मामा। मामा कौन है? मैं हूँ। अच्छा। सुबह मेरा को घर से किसने लिया था? पापा ने। गाड़ियाँ आ जाती है। आपको नजर आ रहा है इसके अंदर से? हाँ जी। इसके अंदर से नजर आ रहा है? का हाँ? का हम्म, का नजर आ। क्या नजर आ रहा है? आप वीडियो किसकी बना रही हो? बच्चों की हाँ? बच्चों को। आपको इसके अंदर से नजर आ रहा है? इसकी वीडियो बनाई जा रही है सर। बच्चों की। ध्यान से गिराना ना। मैं बाइक की सुविधा मैं बाइक की सुविधा नहीं और सामने देखो सामने। ध्यान से गिराना। मैंने आपकी कौन कौन सी चीजें ली हैं? का पता मैंने वो भी नहीं है, देखी भी क्या? नहीं है, देखी भी नहीं है मैंने। मैंने देखो तो नहीं है, मैंने देखो तो नहीं है, मैंने देखा नहीं है ना। अल्लाह हमारी बाइक ही खराब हो। सीधी करो, बंद कर दो। किसकी वीडियो बना रही हो? हाँ? बच्चों की। बच्चों की कौन सी? ये वाले बच्चों की। ये तो गाड़ियाँ जा रही ये तो गाड़ियाँ को बच्चे कहते हैं। गाड़ियों में बच्चे बैठे हैं। हाँ जी। कौन कौन सी गाड़ियों में? ब्लैक में और वो वाइट। बहू है नहीं, इधर को बनाओ। वो बहू किधर चला गया? अल्लाह आपका बहू किधर चला गया? वो देखो चला गया। चला गया? कार आ रही है, कार। आप कौन से गांव में रहती हो कि शहर में रहती हो? हाँ? आप कसूर में रहती हो? किधर आप कसूर में रहती हो? किधर? आप कसूर में? ये क्या है? ये तो ये पक्की बग्गी। पक्की पक्की ये बग्गी होती है? पक्की। इसका घोड़ा कहाँ है? अब घोड़ा के लेते हैं किधर है? हाँ? देखो लेते हैं।
किधर पे नहीं जाते, किधर मछली है? चलेगी चलेगी चलेगी। आपको सेल आती है? आपको सेल आती है मछली? बाबा मिराग को हम ना गाड़ियों की सविता आ रही है। अच्छा, सारी गाड़ियों हाँ ये जी, वीडियो तो हाँ वीडियो की। क्या कहो बाबा, कहो क्या क्या तो फिल्म सीधा बैठ ए ना वो किधर को जा रहे हैं? घर तरफ घर जा रहे हैं। आपका घर किधर है? दूर है। दूर है? नहीं, कितनी दूर है? इतनी दूर है, अभी आपका घर आ भी नहीं रहा। अभी नहीं आया। अनन्ना किधर से जाना है? आपने रेलगाड़ी देखी? रेलगाड़ी देख लिया? हाँ मामा, देख लिया। ये आप रेलगाड़ी की तरफ से जाना है। रेलगाड़ी की वीडियो दिखा रहे हैं, ठीक है? किधर से जा रहे हैं? उधर से पिज़्ज़ा जा रहे हैं। वो पिज़्ज़ा वहाँ पे आ गया। हाँ, वो इधर से पिज़्ज़ा मिलता है, इधर से किधर से मिला पिज़्ज़ा। किधर से ये फाटक आ गया। किधर होती है रेलगाड़ी? बाबा इधर होती है, इधर को ले मोबाइल इधर जाओ। को लेके जाओ, मोबाइल दिखाओ ना, मोबाइल। हम उधर को लेके जाएंगे, आप उधर को कर लेना, ठीक है? उधर को मैंने किया है। आज आप उधर ही सीधे होकर बैठो, सीधे को करो आप ना, सीधा करो बात को। पापा वो देखो ट्रेन खराब हुई। ये क्या बड़ा? ये ये क्या है? ये भाई ला, नहीं, ये इधर ये लड़कियां है। लकड़ियाँ। जी, ये मालगाड़ी होती है। मालगाड़ी इसके अंदर सामान भरे होते हैं। कौन से? मालगाड़ी होती है ये, इसके अंदर सामान। इसके अंदर सामान होता है। ट्रेन किधर है? ट्रेन खराब हो गई इधर। पापा वो देखो किया, क्या? वो भी पापा वो भी ट्रेन है। दो ट्रेनें हैं। अभी तो हाँ जी बेटा। दो आ गई हैं ट्रेन, दो ट्रेन आ गई हैं, हाँ जी। दो ट्रेन। हाँ नाना अबू की दुकान पे जाना है? हाँ जी, चलेंगे। चलेंगे। पापा हाँ जी। ए ना नाना अबू की कान के पास पास लेके सीधा जाना करो। है। पापा हाँ जी, वहाँ उसके पास आप नाना अबू की वीडियो बना लो। पापा हाँ जी। नाना अबू की कान के पास पास लेके जाना है। पास पास लेके जाना है। पास पास। पापा इधर हमारा मदरसा आ जाएगा ना? मदरसा? हाँ, मदरसा भी आ गया। इधर हमारा घर भी आ जाता है। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है बाबा जी? खैरियत है? ठीक ठाक हो? सीधा करो मोबाइल से। वाह, सीधा करो मोबाइल।
वीडियो। बाबा नाना के पास पास लेके जाना पास बाबा। बाय बाय करो नाना, बाय बाय करो, बाय बाय। हेलो जी, नाना आप बैठे हो बैठे, अब हम किधर जा रहे हैं? सीधा करो मोबाइल, बाबा जी ने नाना ने मिठाई रखी हुई है। मोबाइल तो सीधा करो। हाँ, रख दी हुई। बाबा जी वो पीछे वो नाना ने मिठाई रखी हुई है ना। नाना ने क्या रखा हुआ है? मिट्टी। क्या? मिट्टी। ओए ओए ओए, सारे अब बच्चों को छुट्टी हो गई है। पीछे जाने लगे हैं, आगे ट्रैफिक जाम है। भाई जमाना मोबाइल से फिर इधर से चले जाते हैं। से जा रहे हैं अब। ये कौन सा इलाका है? तो कहते हैं भट्टा सोदी, क्या कहते हैं? सोदी। जैसे गाड़ी आ रही है। आपका घर कितनी दूर रह गया है? कितनी सी दूर रह गया है? कितनी दूर? बाबा जी। मैंने ना ये अपना वाला कौन सा लेने बोतल, मैंने बोला कौन सी बोतल लेनी है? येलो। येलो? हाँ जी, येलो बोतल क्या करनी है आपने? लेनी है येलो क्या करनी है? बोतल। मैंने स्कूल पीनी है, मेरे पास पीने वाली कुछ भी नहीं होता। आपके पास पीने के लिए कुछ नहीं होता? नहीं, आप लाना मेरे लिए बोतल। हम कल क्या लेके आए थे आपके लिए? क्या क्या लिया था? मुझे क्या पता। कल क्या क्या था? वाइट वाला, वो अंदर से वो रसगुल्ले, क्या क्या था कल? अंदर रस्से है और और मुझे पता नहीं क्या था। रस्से थे, पोची सी जो आपको बड़ी मज़ेदार लगती थी। पापा जी आप कह रहे थे मैंने नाना बू को वीडियो दिखाऊंगा, आपने दिखाई भी नहीं है। तो आप अभी ये वीडियो नाना बू की बनाएंगे तो मुझे भी दिखाओ ना। नाना बू क्या कर रहे थे? बोले टीका लगा रहे थे। टीका लगा रहे थे नाना? किसको टीका लगा? अब आप किधर जा रहे हैं? नहीं, हम अभी मेरा को छोड़ने जा रहे हैं। इधर को आता है आप मेरा का घर। पापा जी है ना बोला करते थे हम ना बोला ए टीचर बोल क्या दिखा? दबा दिया आपने।